देश दुनिया की सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए अभी सब्सक्राइब करें और दबाएं बेल आइकन को अपने मोबाइल पर हर अपडेट पाने के लिए सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आज हो गया 12 मार्च 2019। तो चलिए जान लेते हैं आज के मौसम समाचार। पश्चिम विक्षोभ के सक्रिय होने का असर सोमवार दिल्ली और एनसीआर में दिखाई दिया है। दिन भर की आग मिचौली के बाद शाम को दिल्ली और एनसीआर के कई इलाकों में बारिश हुई है, जिससे तापमान में हल्की गिरावट दर्ज की गई है। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि मंगलवार को भी दिल्ली और एनसीआर में बादलों की आवाजाही बनी रहेगी, लेकिन बारिश की संभावना कम है। मौसम विभाग का कहना है कि सोमवार को न्यूनतम और अधिकतम तापमान सामान्य से ज़्यादा था। इसके पीछे स्थानीय कारणों को जिम्मेदार बताया गया। सोमवार को यानी 11 मार्च को न्यूनतम तापमान 15 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। मौसम के जानकारों का कहना है कि अगले हफ्ते के शुरुआती दिनों में मौसम का मिजाज ठंडा रहने के बाद पारा धीरे धीरे चढ़ना शुरू हो जाएगा। इसका अर्थ यह है कि दिल्ली और एनसीआर में रहने वालों को पंखा एसी की मदद लेनी पड़ सकती है। इन सबके बीच डॉक्टरों का कहना है कि जिस तरह से मौसम में बदलाव हो रहा है, लोग वायरल फीवर की गिरफ्त में जा सकते हैं, लिहाजा स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की आवश्यकता है। तो दोस्तों, आप इस बात का ख्याल रखें। इसके साथ ही दिल्ली और एनसीआर में शुक्रवार को वायु प्रदूषण का स्तर खतरनाक स्तर पर पहुंच गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स के मुताबिक दिल्ली का आर के आश्रम इलाका सबसे ज़्यादा प्रदूषित था। इसके साथ ही गाजियाबाद और नोएडा में भी प्रदूषण के स्तर में थोड़ी सी गिरावट दर्ज की गई है, लेकिन गुड़गांव और फरीदाबाद में प्रदूषण का स्तर 350 के पार था। प्रदूषण के स्तर को मापने वाली संस्था सफर के मुताबिक धूल कणों की वजह से प्रदूषण के स्तर में बढ़ोतरी हुई है। दोस्तों, आज के मौसम समाचार में इतना ही। मिलते हैं नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।